वेलकम डिटेल स्मिता किचन। आज बहुत दिन पर प्राय लॉन्ग वीडियो मु जाऊँगी आपण आशा करुँच आपण मैंने निश्चिंत समस्ते भल थे। चलतु आज मेथी शागर गोटे रेसिपी देखी ना। मेथी शाग कौन करेंगे ये आलू आउ कखारू बैगण को एमती चुन चुन कर काटिक रखिए। गोटे बड़ पियाज ने सुखिला लंका ता सहित मेथी शाग आ बड़ी जदि थी बड़ी ने यही सब को लेकिन चलतु आज गोटे शाग रेसिपी देखी ना ता सहित आ गोटे ऑथेंटिक थाली देखी ना। अधिक तेल ने तेल टे गरम करदे तादे फुटण पंच फुटण पकेबे सुखिला लंका पकेबे आउ जदि बादाम थी ताले बादाम टिके मुठे पकेबे। देखो एटा भाजी गला पर तादे परिवा सब ऐड करके भाजी नेबे। सब परिया पकईकि लुण पकईकि आग भल भाव भाजी नेबे। देखो परिया पत्र पकईकि परिया पत्र गुड़ा सब भाजी आसले तादे मेथी शाग को ऐड करदे। चलते ए गोटे धनिया चटनी देखी ना। धनिया चटनी कौन करेंगे धनिया पत्र को भल भाव धोईकी ने तादे तेंतुली सुखिला लंका अदा खंडे आउ जीरा पकईकि ऐड करके सुखिला करके पेस्ट करने। यहीपर भाव गोटे सुंदर थाली प्रस्तुत करूँ। और रियल भल लगे रियल स्मिता किचन को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को जमार भूलु नहीं। रोचे आउ एक नुआ रेसिपी सब बहुत शीघ्र देखा। जय जगन्नाथ।